हेलो दोस्तों, तो देख सकते हैं जैसे ही सेल्फ मारता है तो खर खर के आवाज़ आता है। तो आप देख सकते हैं आप लोगों के साथ भी अगर ऐसा हो रहा है तो चलिए देखते हैं इस वीडियो को खोलकर गाड़ी को कैसे क्या होता है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाड़ी को उठाएंगे, जैक हो या एडिटर हो कुछ भी के माध्यम से। इसके बाद चक्का खोलेंगे 19 नंबर गोटी से, पाना से। चक्का निकालने के बाद आपको क्या करना है, 19 नंबर एक नट आता है शॉकर का, वो खोल लेना है। वो खोलने के बाद फ्लाईव्हील कवर का जो भी नट होता है 10 नंबर वो खोल लेना है। इसके बाद पुल्ली का जो नट होता है 10 नंबर वो 4 का 4 खोल लेना है। इस तरह से फिर कवर को भी खोल लेना है। फ्लाईव्हील कवर जो होता है प्लास्टिक का, और इसको धीमे से निकाल लेना है। प्लास्टिक का है, थोड़ा टेढ़ा भी चलेगा, खींचिएगा निकल जाएगा, क्योंकि प्लास्टिक का होता है फूटता नहीं है। फिर इस फ्लाईव्हील के नट जो है ये देख सकते हैं, जैसे आपके पास अगर इसका पाना है तो उससे खोल सकते हो, वरना ठोक के हल्का सा दो मारिएगा तो खुल जाता है। फिर इसको खोल लेना है। इसको खोलने के बाद आपको ऊपर से कोई पेचकस वगैरह लगा देना है होगा। और इसके बाद जैसे ही उस पर 2-4 हथौड़ी मारिएगा तो बाहर फेंक देगा, पुल्ली बाहर फेंक देगा। जैसे ही मारिएगा, जैसे 1-2 हथौड़ी मारे देखिएगा बाहर फेंक देगा। ये इस तरह से फेंक दिया बाहर। फिर इसको आराम से निकाल लेंगे, क्योंकि अंदर में कॉइल रहता है, ये ध्यान रखना है कॉइल में कटे ना। इस तरह से इसको निकाल देना है आराम से। फिर आप देख सकते हैं फ्लाईव्हील का दांता अपना आधा से ज़्यादा कट चुका है, इसलिए खर खर मार रहा था। देख सकते हैं आधा से ज़्यादा कटा हुआ है फ्लाईव्हील का दांता। सबसे पहले इस फ्लाईव्हील का दांता को चेंज करेंगे इस तरह से। इस तरह से निकाल के फिर नया वो आग में जलाना है, ताकि जो हीट होगा तो न मर जाएगा, थोड़ा बड़ा हो जाता है। जैसे इसको डाल दीजिएगा, ठंडा होगा पकड़ लेगा। चलिए इस तरह से लगा लेना है फ्लाईव्हील। फिर उसमें थोड़ा साफ वगैरह करके साफ वगैरह करने के बाद फिर आराम से धीमे धीमे लगा लेना है इस कवर को। फिर इस नट को, जैसे ये 24 नंबर नट को लगा लेना है, इसको टाइट कर लेना है ठीक उसी तरह जैसे खोले थे, थोड़ा थोड़ा जोड़ दे के। फिर फ्लाईव्हील कवर लगा लेना है। ये कवर थोड़ा टेढ़ा सीधा करके लगा लेना है, क्योंकि प्लास्टिक का है। इस तरह से जैसे जैसे खोले थे वैसे वैसे सब कवर वगैरह लगा देना है।
चक्का को फिट कर लेना है। नट हो गया, आपको इस तरह से लगा लेना है। ये नट लग जाएगा गाड़ी गिराकर। इसके बाद आप चेक कीजिएगा। देखिए चेक करके दिखाते हैं। देखिए कोई साउंड नहीं होगा, जैसे ही सेल्फ मारेंगे कोई साउंड नहीं होगा और आराम से इंजन स्टार्ट हो जाएगा। इंजन स्टार्ट हो गया तो साउंड जो खड़खड़ मार रहा था तो वो आराम से सेल्फ स्टार्ट हो जाएगा। बाकी वीडियो अगर अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।